welcome to channel. Today we'll discuss about chapter number 7, that is conservation of plants and animal. तो ये जो चैप्टर है ग्रेड 8 क्लास की जो एनसीईआरटी की बुक है वहाँ पे इट हैज़ बीन गिवन दैट इज चैप्टर नंबर 7 conservation of plants and animal. So before starting the chapter, let me tell you what do you mean by the word conservation. Conservation means keeping and protecting from damage. मीन्स हमें उनको सेफ रखना है, हमें उनको प्रोटेक्ट करना है। किससे? डैमेज। किसको करना है? प्लांट्स एंड एनिमल्स को, बिकॉज देयर लाइफ इज़ अंडर कॉन्स्टेंट थ्रेट। तो ये जो है हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो हम जो लगातार जो है डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं। डिफॉरेस्टेशन मीन्स कटिंग डाउन फॉरेस्ट ऑन अ लार्ज स्केल फॉर अवर ओन, जो है हम अपनी खुद की नीड्स के लिए जो है प्लांट्स को काट देते हैं। इसी प्लांट्स के ऊपर बहुत सारे एनिमल रहते हैं। जैसे ही एक प्लांट गया, एनिमल का घर भी चला जाता है। तो ये जो एनिमल अपना शेल्टर ढूंढने के लिए हमारे पास आता है। इट कम्स टू दी हमारी जहाँ पे जो है ह्यूमन सोसाइटीज़ होती हैं वहाँ पे आते हैं। वहाँ पे जो ह्यूमन है इस एनिमल्स को देख के डर जाता है। सो दे किल दीज एनिमल्स। तो क्या होता है कि जो है एक प्लांट के जाने से एक एनिमल भी जो है उनकी भी लाइफ जो है अपसेट हो जाती है। सो वी हैव टू कंजर्व देम, दैट इज़ कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल। इनके क्या रीज़न है, ये क्यों हमारे एटमॉस्फेयर से या प्लेनेट से गायब हो रहे हैं, तो हमें कैसे इनको बचाना है, विल ऑल रीड इन दिस चैप्टर, दैट इज़ चैप्टर नंबर 7 कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल। तो ये जो है आपने ऑलरेडी जो रेड इन ग्रेड 7 के जैसे पहेलियन बूझो जाते हैं जंगल में, तो वहाँ पे कुछ जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने सुना होता है, जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में, दैन लोक चाओ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व एंड टाइगर रिजर्व एट्सेट्रा. So I just want to make you clear, as we'll keep on moving in this chapter, so I will tell you what is the difference between national park and biosphere reserve, what is a tiger project and all, right? So सबसे पहला जो cause है that is the deforestation. So what do you mean by deforestation? Deforestation means like clearing of forest over a wide area, right? So a great variety of plants and animals are exist on earth. हमारी अर्थ के ऊपर बहुत सारे प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं। प्लांट्स जैसे कि वी ऑल नो वी हैव प्लांट्स, एनिमल्स में जैसे कि माइक्रोब्स भी आएंगे, वी हैव ह्यूमन बींग्स ऑल्सो, वी हैव एनिमल्स। दे आर एसेंशियल फॉर द वेलबींग एंड सर्वाइवल ऑफ मैनकाइंड। तो प्लांट्स एंड एनिमल दे आर एसेंशियल फॉर वेलबींग एंड सर्वाइवल ऑफ मैनकाइंड। टुडे अ मेजर थ्रेट टू सर्वाइवल ऑफ दीज ऑर्गेनिज्म इज डिफॉरेस्टेशन। सबसे जो मेन खतरा है वो है डिफॉरेस्टेशन का, right? So what is deforestation? Means clearing of forest and using that land for other purposes. तो इस तरीके से जो है लैंड को क्लियर कर देना, ताकि उस जगह पे जो अभी जंगल थे, मतलब अब वो वहाँ पे जंगल नहीं होंगे, वहाँ पे कोई घर बन सकते हैं, कोई फैक्ट्री बन सकती है, कोई शॉपिंग मॉल बन सकता है. सो इट्स हाउ वी हैव कट डाउन द प्लांट्स एंड वी हैव यूज दैट लैंड. सो ट्रीज इन द फॉरेस्ट आर कट फॉर सम ऑफ द पर्पसेस. क्या कारण हो सकते हैं डिफॉरेस्टेशन के? प्रोक्योरिंग लैंड फॉर कल्टीवेशन. जैसे कि हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो बढ़ती हुई नीड जो है पॉपुलेशन की वो है फूड. सो वी नीड टू ग्रो क्रॉप्स. सो विल कट डाउन द फॉरेस्ट एंड विल ग्रो क्रॉप्स देयर. सो वी नीड प्रोक्योरिंग लैंड फॉर कल्टीवेशन. अब जो है खाने के बाद उनको घर, पॉपुलेशन को घर भी चाहिए, तो वो जो लोग हैं उनकी ज़रूरतें पूरी करने के लिए हम फैक्ट्रीज़ बनाएंगे अलग अलग प्रकार की. सो दे ऑल नीड सम फर्नीचर. सो वील मेकिंग फर्नीचर फॉर यूजिंग वुड एज फ्यूल. तो फर्नीचर के लिए या घर पे चूल्हे में जो है आग लगाने के लिए हमें लकड़ी चाहिए. तो ये जो है दीज आर सम ऑफ द रीज़न लाइक वाई वी आर द डिफॉरेस्टेशन इज देयर. सम नेचुरल कॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन आर फॉरेस्ट फायर एंड सीवियर ड्रॉप. तो ये जो अभी हमने डिस्कस किए डिफॉरेस्टेशन के कॉजेज, दे वर मेनली मैन मेड, राइट? तो जो नेचर जो बनाती है, सो यू कैन गेट द कॉजेज ऑफ डिफॉरेस्टेशन. डिफॉरेस्टेशन में सबसे पहले आपका मैन मेड आ जाएगा. मैन मेड में क्या चाहिए आपको? कल्टीवेशन के लिए चाहिए बिल्डिंग हाउस फॉर बिल्डिंग फर्नीचर यूजिंग वुड एज फ्यूल. देन यू हैव द नेचुरल. नेचुरल में आपके पास क्या आएंगे? फॉरेस्ट फायर, जंगलों को आग लग जाना, या जो है सीवियर ड्रॉट. सीवियर ड्रॉट का मतलब जो है सूखा पड़ जाना, सूखा पड़ जाना.
जिसकी वजह से है जंगल जो है सारे जो है नष्ट हो जाते हैं। इज दैट क्लियर टू यू नाउ? राइट। Add more cause of deforestation to your list and classify them into natural and man-made। अभी जो हमने देखा, मैंने आपको अभी बताया कि इस तरीके से हम natural and man-made जो है क्लासीफाई कर सकते हैं। अब डिफॉरेस्टेशन तो हो गई, अब उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, राइट? नाउ पहेलियन who जो recall the consequences of deforestation, they remember that deforestation increases the temperature। तो जो है हमारे प्लांट्स, वी ऑल नो दे कीप अवर एटमॉस्फेयर कूल। क्यों? बिकॉज ऑफ द ट्रांसपीरेशन। लेकिन जब प्लांट ही नहीं होंगे तो ट्रांसपीरेशन कहाँ से होगी? जब ट्रांसपीरेशन नहीं होगी तो अर्थ के ऊपर क्या हो जाएगा? हॉट हो जाएगी अर्थ। दैट मीन्स इंक्रीजेज द टेम्परेचर एंड पोल्यूशन लेवल ऑन द अर्थ। जो है हमारे प्लांट्स हैं ऑक्सीजन जो है रिलीज़ करते हैं, जिसकी वजह से जो है हमारा जो धरती के ऊपर पोल्यूशन है जो फैलता है, जैसे रोज़ प्लांट जो हैं ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं, इसकी वजह से जो है पोल्यूशन का लेवल कम होता है। इट इंक्रीजेज द लेवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन द एटमॉस्फेयर। यही कार्बन डाइऑक्साइड जो है प्लांट्स द्वारा यूज़ की जाती है फॉर मेकिंग द फूड दैट इज़ कॉल्ड एज फोटोसिंथेसिस। लेकिन जब प्लांट्स ही नहीं होंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड को कौन यूज़ करेगा? कोई भी नहीं करेगा। इस तरीके से जो है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अर्थ के ऊपर बढ़ जाएगी, राइट? ग्राउंड लेवल, वाटर लेवल ऑल्सो लोअर। तो जो है प्लांट्स ही नहीं हैं, तो पहले जो है एक वाटर साइकिल अच्छा खासा बना हुआ था, तो इसकी वजह से जो है प्लांट जो है वो जो है प्लांट ना होने की वजह से हमारी नेचर का जो है बैलेंस बना हुआ है वो भी ख़राब हो जाएगा। ग्राउंड वाटर जो है कम हो जाएगा। दे नो दैट डिफॉरेस्टेशन डिस्टर्ब द बैलेंस इन नेचर। तो ये जो है नेचर का जो बैलेंस था वो डिफॉरेस्टेशन की वजह से जो है ख़राब हो जाएगा। So they were told by professor that if cutting of trees continues, rainfall and the fertility of the soil will decrease। तो जैसे जैसे हम प्लांट्स को काटते जाएंगे तो हमारी धरती के ऊपर बारिश का होना कम हो जाएगा और हमारी धरती की प्रजनन शक्ति वो भी कम हो जाएगी, राइट? Moreover, there will be increased chances of natural calamities such as flood and drought। तो हमारी धरती के ऊपर फ्लड आने के चांसेस बढ़ जाएंगे या सूखा पड़ जाएगा, राइट? अब हाउ डज डिफॉरेस्टेशन रिड्यूस रेनफॉल ऑन द वन हैंड एंड लीड टू फ्लड ऑन द अदर हैंड? ये तो बात आपस में कुछ तालमेल ही नहीं हो रहा। हम ये कह रहे हैं कि एक तरफ तो जो है रेनफॉल कम हो जाएगी, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि जो है अर्थ के ऊपर बाढ़ आ जाएगी। ये कैसे होगा? आई विल टेल यू नाउ, राइट? Recall that plant need carbon dioxide for photosynthesis. Few trees with means less carbon dioxide will be used up, resulting in its increased amount in the atmosphere। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड थी प्लांट्स द्वारा यूज अप करनी थी, किस बात के लिए? फोटोसिंथेसिस के लिए। लेकिन ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड हमने प्लांट्स काट दिए, कार्बन डाइऑक्साइड यूज अप ही नहीं होगी। इससे क्या होगा? जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती जाएगी हमारी अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। सो दिस विल लीड टू ग्लोबल वार्मिंग। हमें पता है कि जो है ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ये इसका जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। ये जो है हमारे एटमॉस्फेयर को का टेम्परेचर जो है ये हमारी जो हीट रेजेस को ऑब्जॉर्ब करती है। नाउ दिस विल लीड टू ग्लोबल वार्मिंग एज कार्बन डाइऑक्साइड ट्रैप्स द हीट रेज रिफ्लेक्टेड बाय द अर्थ। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये हीट रेज को ट्रैप कर लेती है जो कि अर्थ द्वारा रिफ्लेक्ट की होती हैं। द इंक्रीज इन टेम्परेचर ऑन द अर्थ डिस्टर्ब्स द वाटर साइकिल एंड मे रिड्यूस रेनफॉल, दिस कॉज ड्रॉट। तो ये क्या होगा? जैसे से अर्थ का टेम्परेचर बढ़ जाएगा वाटर साइकिल भी डिस्टर्ब होगा, जिसकी वजह से जो है रेनफॉल नहीं होगी और ये जो है ड्रॉट आ सकता है, मीन्स सूखा पड़ सकता है। नेक्स्ट ये क्या है कि डिफॉरेस्टेशन इज अ मेजर कॉज विच लीड टू चेंजेस इन सॉइल प्रॉपर्टी। डिफॉरेस्टेशन जैसे ही होती है, कटिंग डाउन ऑफ प्लांट्स होता है, इज अ मेजर कॉज विच लीड टू चेंज इन सॉइल प्रॉपर्टीज। इसकी वजह से सॉइल की प्रॉपर्टीज भी जो है चेंज हो सकती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल गेट अफेक्टेड बाय प्लांटेशन एंड वेजिटेशन। उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जैसे उसका टेक्सचर कैसा है, राइट, उसका फ्लो कैसा है, ये सब जो है उसकी प्रॉपर्टीज, जो उसके ग्रेन साइज कैसा है नाउ, सो दिस ऑल विल चेंज। रिकॉल फ्रॉम क्लास 7 हाउ ट्रीज प्रिवेंट सॉइल इरोजन। ट्रीज जो होते हैं सॉइल को अपनी जड़ से जो है बांध के रखते हैं, जिसकी वजह से जो सॉइल इरोजन नहीं हो पाती जहाँ पे ट्रीज होते हैं। फ्यूअर ट्रीज रिजल्ट इन मोर सॉइल इरोजन।
जैसे ही अगर यहाँ पे 10 ट्रीज थे तो उन्होंने जो है इस सॉइल को पकड़ के रखा हुआ था। अब इसके ऊपर 2 ट्रीज रह गए हैं, ये ऐसे इतनी सॉइल को कैसे पकड़ सकते हैं? सो व्हाट विल इट कॉज? Fewer trees result in more soil erosion. Removal of the top layer of the soil exposes the lower hard and rocky layer. जैसे जैसे जो ऊपरली टॉप लेयर जो है जाती रहेगी तो नीचे वाली सॉइल एक्सपोज होती जाएगी, जिसकी वजह से हार्ड एंड रॉकी लेयर्स जो है ऊपर आ जाएंगी। दिस सॉइल हैज़ लेस ह्यूमस एंड इज़ लेस फर्टाइल। हमें पता है कि जो टॉप लेयर होती है दैट इज़ द मोस्ट फर्टाइल लेयर। वाई इट इज़ द मोस्ट फर्टाइल? इट हैज़ ह्यूमस। ह्यूमस जितने भी हैं ऑर्गेनिक प्लांट्स एंड एनिमल्स का जो डेड रिमेन्स होता है वो उसमें होता है। तो जैसे जैसे टॉप सॉइल निकलती जाएगी नीचे से रॉकी जो है हार्ड लेयर आएंगी जो कि कम फर्टाइल होती हैं। दिस लेयर हैज़ लेस ह्यूमस एंड इज़ लेस फर्टाइल। ग्रेजुअली द फर्टाइल लैंड गेट कन्वर्टेड इनटू डेजर्ट। तो इस तरीके से जो हमारी जो फर्टाइल लैंड थी और वो जो डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, दिस इज कॉल्ड डिजर्टिफिकेशन। सो एज द ट्रीज आर कट डाउन द चांसेस ऑफ सॉइल इरोजन इंक्रीजेस, जिसकी वजह से जो है सॉइल जो है जो नीचे वाली सॉइल है वो ऊपर आएगी एंड इट विल gradually converted into desert, and this is called desertification. So you will get a short note, that is desertification. Deforestation can also lead to a decrease in water holding capacity of the soil. The movement of water from the soil surfaces into the ground is reduced. तो deforestation की वजह से जो है water holding capacity of the soil will also decrease. ऑल्सो जो मूवमेंट ऑफ वाटर थी फ्रॉम सॉइल सरफेस इनटू द ग्राउंड वो भी रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है, सो देयर आर फ्लड। तो जब यहाँ पे हमने देखा, सबसे पहले हमने देखा कि कम ट्रीज होंगे तो कम बारिश होगी। क्यों होगी? दिस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस कि जो है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा की वजह से जो है जो हमारा अर्थ का टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाएगा, तो जो है वाटर साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा, उसकी वजह से ड्रॉट आ जाएगा। ये तो हमने पढ़ा था कि ये ड्रॉट आ जाएगा, लेकिन अब जो है फ्लड क्यों आएंगे? अभी मैंने अभी आपको लास्ट टाइम जो पीछे हमने पढ़ा कि ये दोनों बातें एक दूसरे के साथ नहीं चल रही हैं, वो किस तरीके से वो हैं वो हम यही समझ रहे हैं। तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ द सॉइल है दैट विल आल्सो डिक्रीज। जब वाटर होल्डिंग कैपेसिटी उसकी जो सॉइल की कम हो जाएगी तो क्या होगा? मूवमेंट ऑफ वाटर फ्रॉम द सॉइल सरफेस इनटू ग्राउंड विल रिड्यूस। अब सॉइल ही पानी को नहीं पकड़ सकती है, उसकी वाटर होल्डिंग प्रॉपर्टी जो रिड्यूस हो गई है, तो नीचे पानी जाना भी कम हो जाएगा, राइट? सो देयर आर फ्लड। द अदर प्रॉपर्टी, इसकी वजह से जो है अब जो है फ्लड आ जाएंगे। पहले प्लांट्स की रूट्स के थ्रू जो है बहुत सारा पानी नीचे जा रहा था, वाटर वॉज बेसिकली गोइंग इन टू द ग्राउंड, लेकिन अब यहाँ पे प्लांट्स नहीं है। पहले तो हमने सुना कि सोखा आ जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से टेम्परेचर बढ़ जाएगा। अब क्या है? अब ये है जब कम ट्रीज़ हैं तो वाटर की जो है वाटर सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो जाएगी, जिसकी वजह से जो है जो पानी सॉइल से नीचे जाना था वो भी कम हो जाएगा, तो इसकी वजह से फ्लड आ जाएंगे। अदर प्रॉपर्टीज ऑफ द सॉइल लाइक न्यूट्रिएंट कंटेंट, टेक्सचर और एट्सेट्रा ऑल्सो चेंज बिकॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन। सो डिफॉरेस्टेशन की वजह से सॉइल का न्यूट्रिएंट कंटेंट भी कम हो सकता है, उसका टेक्सचर भी जो है ऑल्टर हो सकता है, राइट? तो अब जो है इन द नेक्स्ट लेसन विल डिस्कस अबाउट कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ। टिल देन just stay tuned and thank you so much for watching.